पापा भी मुझे छोड़ के चला गया, मम्मी भी मुझे छोड़ के चला गया। अब मेरा क्या होगा? अब मुझे कौन खाना देगा? मुझे कोई खाना दो। मम्मी आ जाइए अब। मम्मी मुझे भूख लगा है। मम्मी पापा आप लोगों का बहुत याद आ रहा है मुझे। पापा मम्मी मम्मी। ओ चाचू आप भी मुझे छोड़ के चले गए। आप सब कहाँ गए? मम्मी पापा तो मर गए, लेकिन चाचू आप कहाँ चले गए? मुझे तो थोड़ा सा खाना दीजिए ना। पाचू पाचू ओ चाचू आप कहाँ चले गए? मुझे से नन्हे से जान को छोड़ के आप लोग सब लोग चले गए। अभी मेरा क्या होगा? आप लोगों ने कभी भी नहीं सोचा क्या? मम्मी मुझे बहुत भूख लग रहा है, मुझे खाना दीजिए मम्मी प्लीज। अब मैं किससे खाना मांगू? मम्मी भी तो यहाँ पे नहीं है। अरे मम्मी खाना दीजिए। अरे भाभी तो एक साहब दिख रहा है, उनसे खाना मांगता हूँ। वहाँ पे मुझे एक सांप दिख रहा है, इनसे मैं खाना मांगता हूँ। देता या फिर नहीं देखता हूँ। सांप रुकिए रुकिए ना। छोटेकर तूने मुझे क्यों रोका? मेरे पास तो टाइम ही नहीं है, जल्दी बोल। भाई साहब मुझे थोड़ा सा खाना दीजिए ना। मैंने 2 दिन से कुछ भी नहीं खाया और मेरे इस दुनिया में कोई भी नहीं है, इसलिए थोड़ा सा खाना दीजिए ना प्लीज। तुझे खाना चाहिए और तूने 2 दिन से कुछ भी नहीं खाया? अरे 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 मेरे मुन्ना तो 2 दिन से कुछ भी नहीं खाया। रुक जा, अभी मैं तुझे खाना खिलाता हूँ, रुक। अरे तू रेडी हो जा खाना खाने के लिए, ठीक है? मैं आ रहा हूँ खाना देने के लिए। भाई साहब आपने मुझे खुन्ना मार के अच्छा नहीं किया। आपसे तो मैंने खाना मांगा था और कुछ भी तो नहीं मांगा था, थोड़ा सा खाना दे देते। आपने तो मुझे खुन्ना मार के यहाँ पे नीचे गिरा दिए। आपने अच्छा नहीं किया भाई साहब। अच्छा नहीं किया आपने। बहुत अच्छा किया। तुझ जैसे बेसहारा को ऐसा करने में मुझे बहुत मजा आता है। बहुत अच्छा किया। मैं तो बहुत आज खुश हूँ क्योंकि बहुत दिनों के बाद ऐसा शैतानी किया हूँ ना। अभी मैं जा रहा हूँ। अगर तेरे सेवा में कोई कमी रह गया तो बोलना, मैं फिर से आके पूरा करूँगा। यहाँ से कैसे उठूं मैं भी? यहाँ से कैसे उठूं? इस बारिश से मैं कैसे उठूं? मैं तो कुछ भी नहीं खाया। मम्मी पापा चाचू आप लोग कहाँ पे चले गए? मुझे यहाँ से निकाल लीजिए। पापा मम्मी मुझे बचाइए। मम्मी पापा मुझे निकाल लीजिए। ऊपर वाले